दोस्तों ऐसे तो इंडिया में कितनी भी प्रकार की जेसीबी यानी बैकहो लोडर है, लेकिन मैक्सिमम इंडिया में बिकने वाली जेसीबी 3DX है। ये देखिए बॉबकैट की मशीन चल रही है जो घर के फुटिंग का काम कर रही है और ये बहुत कम देखने को मिलती है। इसका यूनिक कलर हमको बहुत अच्छा लगता है, बिल्कुल वाइट मशीन जो कि दूर से ही नज़र आ जाती है। कम फुटिंग का काम हो रहा है और ये पत्थर वाला ज़मीन है। कर्नाटका की ये गाड़ी, कर्नाटका नंबर प्लेट की बॉबकैट। इसका कलर अच्छा लगता है, जेसीबी का पीला कलर है, इसका वाइट, और ये मशीन है बॉबकैट।